जय जगन्नाथ। बंगोपसागर रे एकाथरे के दुईटी लघुचाप सृष्टि को लेकिन बर्तमान जहाँ कि बड़ लेटेस्ट अपडेट आसूची एकी वेदर बा अमेरिकीय पाणीपाग विज्ञान केन्द्र मुख्य जोसन निकल्स तरफ कि आग को गोटे नुहे दुईटी लघुचापर संभावना अच्छी दक्षिण केन्द्रीय बंगोपसागर रे जार प्रभाव रे विभिन्न राज्य मानकर तो भीषण वर्षा ढालिब से राज्य विषय आलोचना करवानी आम ओडिशा उपर कौन इंपैक्ट पड़ो। पूर्व भिडियो मानक आपण मानक कही आ वेदर फोरकास्ट मॉडल मानक अलर्ट मध्य आपण माने सुनिबा पई पाइथिबे वार्निंग मध्य सुनिबा पई पाइथिबे कि आगो को पुणी आम ओडिशा रे वर्षार संभावना रही स्पेशली आसंता 2 दिन 3 दिन पर आरंभ होबो आउ एमिति वेदर कंडीशन पाखापाखि 7 रु 8 दिन पर्यंत रहिबो। आपण माने वर्तमान देखिबा पई पाउथिबे सारा ओडिशा रे प्रायतः सबु जिल्ला मानकरे पाग मुख्यतः सुखिला रही धीमा धीमा आपणकर शीतर प्रकोप मध्य वृद्धि पाइछि। अधिकांश जिला मानकरे पारद 5 डिग्री 7 डिग्री को न आसिले मध्य गत किछि दिन तले जो गरम अनुभूति होउतला स्पेशली रातिर तापमात्रा जो अधिक रहउतला ताहा टिके कमिछि। एमिति केवल आउ 2-3 दिन रहिबो परे परे पागरे पुणी परिवर्तन घटिबो। पाग कोहला करिबा सहित झिपिझिपि बुंदाबुंदी वर्षा आरंभ होबो। किछि किछि जिला मानकरे लाइट टू मॉडरेट एंड स्वल्प मध्यम धरणर वर्षा पड़िबो। आउ किछि किछि जिला मानकरे नियरली हेवी रेनफॉल पाखापाखि प्रबल वर्षार मध्य संभावना रही कहीं ना आपण मानक जमीती कहली बंगोपसागर रे आसंता 16 तारिख रे गोटे पुणी पाखापाखि 19 ରୁ 20 तारिख रे आउ गोटे लघुचाप सृष्टि होबार मध्य संभावना रही जोथिपाई कि ए शीत दिन में मध्य अदिनिया वर्षा देखिबा पई मिलिबो ता सहित थंडार प्रकोप पुणी मध्य कमिबो। आ सबुठ बड़ कथा कि डिसेम्बर मास सरीबा आसिलानी शीतर प्रकोप सेते मात्रा रे नाही। डिसेम्बर जानुआरी 2 मास हाड़ भंगा जाड़ पड़े किंतु ए वर्ष ताहा सेतिकी देखिबा पई मिलिला नहीं। डिसेम्बर शेष आड़ को गोटे सप्ताह भलिया प्रबल मात्रा रे ठंडा पड़िबो आउ जानुआरी मास प्रथम द्वितीय सप्ताह ए 2 सप्ताह हाड़ भंगा जाड़ार संभावना रही किंतु आग को पुणी पाग मेघुआ करने सहित वर्षा पड़िबो ता सहित रातिर तापमात्रा मध्य वृद्धि पाइबो। असुविधा कौन हबो ना शीत दिन आपण मैंने समस्त जानती वर्षा है माने देह संपूर्ण मात्रा रे असुस्थ रहिबो ता सहित कुहुड़ी घन कुहुड़ी अति घन कुहुड़ीर परिमाण मध्य वृद्धि पाइबो। एइथिपाई कि वेस्टर्न डिस्टर्बांस बा पश्चिमा झड़र प्रकोप मध्य रहिबो। पश्चिमा झड़ आम ओडिशा देई गति करिवो जोथिपाई कि कुहुड़ीर परिमाण मध्य वृद्धि पाइबो। आ सबुठ बड़ क्षयक्षति कौन हबो ना अमल होइतिबा फसल हो कि अमल हेबाक थिबा फसल धान फसल हो पनीपरिबा हो गहम हो जहाँ भी किछि आपण माने चाष करिथिबे ताहा बहु मात्रा रे नष्ट होबार यथेष्ट अधिक मात्रा रे संभावना रही सेथिपाई आपण माने टिके दया करी निहाती अलर्ट रुहंतु सतर्क सचेतन रुहंतु कारण ए अदिनिया वर्षा रे बहु मात्रा रे फसल हानि हेबार यथेष्ट अधिक मात्रा रे संभावना रही सेपाई आपण माने निहाती अलर्ट रहंतु। स्पेशली जानिक रखंतु वर्षा केबेठारु आरंभ हेबो को जिल्ला मानकरे सबुठारु अधिक एहार प्रभाव पड़िबो को जिल्ला मानकरे पाग पाखापाखि 6 ରୁ 7 दिन पर्यंत संपूर्ण मेघुआ रहिबा सहित झिपिझिपि बुंदाबुंदी केतेबेले लाइट टू मॉडरेट केतेबेले मध्यम धरणर वर्षा हेबार मध्य संभावना रही। जिला गुड़िक है आपणकर स्पेशली उपकूल ओडिशा आभ्यंतरीण ओडिशा और दक्षिण पश्चिम ओडिशा जमिति कि गजपति गंजाम कंधमाल कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर रायगड़ा बौद्ध बलांगीर सोनपुर संबलपुर बरगढ़ देवगढ़ झारसुगुड़ा पुणी आपणकर अनुगुल ढेंकानाल सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा जगतसिंहपुर विभिन्न जिला मानकरे एमिति पाग मेघुआ करिबो आउ झिपिझिपि बुंदाबुंदी वर्षा पड़िबो मझिरे मझिरे वर्षार परिमाण टिके अधिक रही पारे। हेलस्टर्म बा कुआपथर माड़ार संभावना नहीं सेतिपई आपण माने भयभीत हुंतु नहीं। कुआपथर माड़ार संभावना बहुमात्रा क्षीण अच्छी किंतु एबे वर्षा हेबनी आसंता 2 ରୁ 3 दिन पर्यंत संपूर्ण मात्रा रे सुखिला पाग करिवो सेपे आपण माने अचिंता रुहंतु। 2-3 दिन परे परे पाग मेघुआ रहिबा सहित वर्षा पड़िबो। 2टी लघुचापर संभावना अच्छी बोली जोसन निकल्स आकलन करिसंती। प्रथम लघुचाप तो कन्फर्म हो सारी 16 तारिख रे सृष्टि हेबो किंतु परवर्ती लघुचाप को नहीं टिके डाउट रही जहाँ भी किसी अपडेट आसीबो संगे संगे प्रथमे आपण मानक पाखरे वीडियो माध्यम रे पहुंचई देबी। एई जो 2-3 दिन पाग सुखिला करिबो ए समय कौन करेंगे अमल होइतिबा फसल कि अमल होबाक थिबा फसल जदि 95% आपणकर फाइनल प्रोडक्ट कन्फर्ट हो जाइथिबो ताको घर को आनिबा व्यवस्था करंतु आ सुरक्षित स्थान रखंतु घोड़ेकी मध्य रखंतु। आपण मानक जिला मानकरे वर्तमान पाग सुखिला करिछि कि नहीं शीतर प्रकोप वृद्धि हेलानी कि नहीं जहाँ भी किसी अच्छी निहाती कमेंट माध्यम लिखंतु। वीडियो को जेकोसी एरिया जो मैंने भी देखुए समस्त जानीपर कि आम ओडिशा रे को जिला मानकरे को एरिया मानकरे वर्तमान पाग केमिति रही। वीडियो भल लगे बहुमात्रा समस्त शेयर करने सहित छोटिया एक्टिविटी को भूलें। जय जगन्नाथ वंदे मातरम।